गाइस, मॉम्स एंड केयर में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक स्टीमर लेकर आई हूँ कोल्ड एंड कफ के लिए। बहुत अच्छा ब्रांड है, मैंने यूज़ किया इसलिए मैंने सोचा मैं इसका रिव्यू आपको दूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये इस टाइप का स्टीमर है और ये मेंटली करके कंपनी है, उन्होंने ये स्टीमर बनाया है। इसको आप अप एंड डाउन कर सकते हैं अपने हिसाब से, हाइट के हिसाब से। आपको जैसा ऊपर चाहिए नीचे चाहिए उसके हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हैं। ये इसका वाटर टैंक है, इसके अंदर इतना क्वांटिटी वाटर आता है और ये इस तरीके से ओपन होता है। तो मैं आपको एक बार दिखाती हुई कैसे यूज़ करना है। इसको इस तरीके से हम इसके अंदर वाटर डालेंगे। हमने इसके अंदर पानी डाला और इसको इस तरीके से हमने बंद किया। ओके, और इसको इस तरीके से आपको यहाँ फिक्स करना है। जैसा देख रहे हैं, इसके नीचे ऑलरेडी इतना टैंक है जिसके अंदर ये वाटर चला जाता है और इसको हम प्लगिंग करके स्विच ऑन करेंगे। यहाँ से हमें इसे ऑन करना है और थोड़ी देर वेट करना है। दिस इज ऑन। ये देखिए, इसके अंदर लाइट चलने लगा। इसके अंदर ऐसा कुछ ब्लू कलर का लाइट दिखता है, आपको दिख रहा है, सी, और तभी ऑन हो गया है। ये बहुत अच्छा स्टीमर है। इसको थोड़ा टाइम लगता है, 1-2 मिनट लेता है वाटर स्टीम बनाने में। और ये आप फेशियल यूज़ कर सकते हैं। आपको कोल्ड है तो कोल्ड के लिए यूज़ कर सकते हैं, कफ़ है तो कफ़ के लिए यूज़ कर सकते हैं, बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हो। बहुत छोटा सा है, देखिए इतना छोटा सा है, तो आप ट्रैवलिंग में भी कैरी कर सकते हो। बहुत अच्छा है, मैंने पर्सनली यूज़ किया। मैं 1 मंथ से इसको यूज़ कर रही हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगा। जैसे कि आप देख रहे हैं, स्टीमर देख रहे हैं। पहले स्टार्टिंग में स्लो स्टीमर लगेगा, आप इसको अपने फेस के अकॉर्डिंग भी सेट कर सकते हैं। तो स्लोली इसके अंदर अभी स्टीमर निकलेगा। ये देखिए, एकदम से ही निकलता है, स्लोली करके निकलता है, जिससे एकदम से आपको ना फेस पे इफेक्ट नहीं करे, एकदम से सांस लेने में प्रॉब्लम नहीं हो। और इसका बहुत अच्छा है ये। किड्स के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, अपने पर्सनल यूज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से। और सबसे बेस्ट चीज़ मुझे क्या लगी, एडजस्टेबल है, आपको नीचे इसलिए आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए, इसका स्टीम आप जैसे देख रहे हैं, देखिए इस तरीके का इसका स्टीम निकलता है। मतलब इसमें एक चीज़ बताना चाहूँगी, इसका स्टीम इतना हार्श नहीं है। जैसे हम पार्लर या कहीं और जाते हैं तो थोड़ी देर बाद हमें फेस हटाना पड़ता है क्योंकि बहुत तेज़ हमें स्टीम लगता है, तो हम सांस लेने में प्रॉब्लम होता है। इसमें वैसा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होता, बहुत अच्छा है ये। और इसका टेम्परेचर ऑटोमेटिक सेट हो जाता है कि आपके फेस के लिए कितना स्टीम ज़रूरी है। और ये ब्रांड भी बहुत अच्छा है, मुझे बहुत अच्छा लगा स्टीम में। अगर आप कोई स्टीम देख रहे हैं अपने लिए, अपने किड्स के लिए, कोल्ड कफ या फेशियल, आप 3 चीज़ों के लिए इसको मल्टीपर्पज़ यूज़ कर सकते हैं। और उसका वाटर टैंक क्वालिटी इतना ही है, सिर्फ इतना ही आता है, 1 टाइम लीजिए। और इसको जब आपको क्लीन करना हो तो इसका ये निकाल के, इसका पानी क्लीन करके अंदर जो देखिए पानी भर जाता है, इसको पूरा उल्टा करके एम्प्टी कर दीजिएगा और इसको ड्राई के लिए रख दीजिएगा। उसके बाद आप इसको कहीं भी उठा के रख सकते हैं। इसका प्राइस की बात की जाए तो इसका प्राइस कुछ 5000-4000 था, पर अमेज़ॉन में आपको डिस्काउंट में 2000 के अंदर आपको मिल जाएगा। 1900 समथिंग कुछ इसका अभी डिस्काउंट प्राइस चल रहा है। तो आप एक बार अमेज़ॉन में जाके इसको चेक करिए, मुझे बहुत अच्छा लगा और डिस्काउंट भी चल रहा है उसमें अभी। तो आप जाके अमेज़ॉन से परचेज़ कर सकते हैं, ये आपको 2000 के अंदर मिल जाएगा। और मुझे बहुत अच्छा लगा पर्सनली। अगर आपको ये स्टीमर अच्छा देख रहे हैं तो आप डेफिनेटली आँख बंद करके इसको ले सकते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगा, तो इसलिए मैंने इसका सोचा आपके संग रिव्यू शेयर करूँ। इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी क्वेश्चंस हो या कुछ भी पूछना हो, आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में लिख के भेज सकते हैं, मैं आपके सारे सवालों का जवाब दूँगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा एंड सब्सक्राइब करिएगा।